नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज हम ग्लिलेंकिट्स एलएस का रिव्यू दे रहे हैं। ग्लिलेंकिट्स कॉफ सिरप, एलएस कॉफ सिरप खांसी कॉफ को दूर भगाते हैं। इसमें बहती नाक, आँख की जलन और गले की जलन से बहुत लाभदायक दवा है। ये दवा गर्भवती महिलाओं को भी चलता है या बच्चों को भी चलता है। बच्चे के लिए जूनियर है और ये है आपका बड़ों के लिए। ये अगर यदि डॉक्टर ही लिखता है, काहे कि डॉक्टर की सलाह से ही दवा चलानी चाहिए। देखेंगे डॉक्टर यदि आपका लाभ जोखिमों से ज़्यादा लाभ होने वाला है तो ग्लिलेंकिट्स सिरप चलाते हैं और बहुत लाभदायक ही है। कोई भी फिजिशियन द्वारा ही दवा को चलाना चाहिए, चला सकते हैं, अच्छा है। अधिक से अधिक लाभ हो तब दिया जाता है गर्भवती महिलाओं के लिए। जैसे आपका नाक से पानी पूरा बहता है, आँख से जलन में है, आँख में, गले में भी जलन है, तो ग्लिलेंकिट्स एलएस बहुत अच्छा काम करता है। इसमें फार्मूला है लेवोसाल्बुटामोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआनिसिन सिरप। इस फार्मूला से बहुत ही लाभदायक ही है, अच्छा दवा है। नमस्कार दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, एक सब्सक्राइब कर दें। इसका डोजेज है 10 ml 3 times a day, एक दिन में 2 चम्मच करके 3 बार खाने से खांसी, सर्दी, आँख में जलन ये सब दूर हो जाता है, अच्छा हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो समाप्त।